हाय एवरीवन, आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। इतनी बिजी लाइफ रूटीन में बहुत ही कम वक्त में एक मज़ेदार सी डिश खाना चाहते हैं तो ये ट्राई करें। चिकन मलाई टिक्का बहुत ही मज़ेदार, इतना ये टेस्टी होता है, इतना ये फ्लेवरफुल होता है कि इसको खाने का मज़ा ही आ जाता है। और जी बहुत ही कम वक्त में और बहुत ही मज़ेदार सी ये डिश बनकर तैयार हो जाती है। इसको आप नान के साथ सर्व करें या चपाती के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े का लगता है। देखिए लुक ही इतनी अच्छी है तो खाने का तो मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले तो ये हमें चिकन के पीसेस ये चाहिए होंगे। ये लेग पीसेस मैंने यहाँ पे ले लिए हैं और इन एक जो है इसके अंदर मैंने कट्स लगा लिए हैं और दूसरे पीस के अंदर मैं आपके सामने यहाँ पे आपको कट्स लगा के दिखाती हूँ। तो ये इस तरीके से आपने ये लेग वाली साइड पे और बाकी सारे भी पीस पे आपने कट्स लगा लेने हैं और डीप कट्स लगाने हैं ताकि जो हम मैरिनेशन करें वो इसके अंदर अच्छे से चली जाए मैरिनेशन जो है। यानी कि अच्छे से इसके अंदर मसाले जो है ना वो मिक्स हो जाएँ। तो इसके लिए हमें सबसे पहले 1 पाव यहाँ पे मैंने दही लिया है, यानी कि 1 बाउल फुल भर के हमने दही का लिया है। ये दही इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। उसके बाद ये हाफ़ कप जो है ना ऑलमोस्ट मैंने क्रीम इसके अंदर शामिल की है। और उसके बाद यहाँ पे हमारे पास मेयोनीज़ है। अच्छा, ये होममेड मेयोनीज़ है, ये मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। तकरीबन 2 से ढाई चम्मच मैंने इसके अंदर मेयोनीज़ के शामिल कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे 1 चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट है। लहसुन और अदरक दोनों मिक्स करके मैंने इनको पीस लिया था। उसके बाद 1 चम्मच यहाँ पे मेरे पास हरी मिर्च का पेस्ट है और उसके बाद कुछ ड्राई इंग्रीडिएंट्स हैं। उनमें सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास 1 चम्मच नमक है, 1 चम्मच ही यहाँ पे मैंने काली मिर्च ली है, 1 चम्मच ही सूखा धनिया है भुना कुटा हुआ और भुना कुटा हुआ ज़ीरा है और उसके बाद यहाँ पे कसूरी मेथी है। ये तमाम चीज़ें हम इस दही वाले मिक्सचर में शामिल कर देंगे। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसकी मैरिनेशन भी बिल्कुल भी कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही बेसिक से इंग्रीडिएंट्स जो हैं जो इसके अंदर शामिल होते हैं। अच्छा, अब उसके बाद मैं इसके अंदर 1 चम्मच जो है ये चिकन पाउडर का इस्तेमाल करूँगी। अच्छा, चिकन पाउडर जो है ना वो टोटली ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल लें, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हम 2 चम्मच इसके अंदर जो है वो लेमन जूस ऐड कर देंगे और थोड़ा-सा हाफ़ टी स्पून यहाँ पे मैंने गरम मसाला लिया है, इसको इसके अंदर शामिल कर देंगे और ये हमारे जितने भी मसाला जात हैं जो हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी-सी थिक लग रही हो तो आप इसको थोड़ा-सा रनी करने के लिए दूध इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको थिक लग रही हो तो। मैंने इसके अंदर दूध जो है वो शामिल नहीं किया, लेकिन अगर ज़्यादा थिक हो तो आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम ये अपने चिकन के पीस लेंगे और इसके अंदर इसकी कोटिंग कर देंगे अच्छे से। जितने भी हमने कट्स लगाए हैं उनके अंदर भी अच्छे से हम मैरिनेशन को इसके अंदर शामिल कर देंगे और अच्छे से कोट करने के बाद दोनों पीसेस को और इसके बाद हम इसको तकरीबन 5 से 6 घंटे के लिए इसको मैरिनेट करेंगे। अच्छा, अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप कम टाइम के लिए भी इसको मैरिनेट कर सकते हैं, यानी कि 1.5 से 2 घंटे के बाद भी आप इसको कुक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा-सा ज़्यादा टाइम के लिए इसको मैरिनेट करेंगे तो मैरिनेशन जो है वो ज़्यादा अच्छे से होगी। तो यहाँ पे तकरीबन 4 से 5 घंटे हो गए थे इसको मैरिनेट हुए हुए, तो मैंने इसको फिर से निकाल लिया है। तो अब हम एक पैन ले लेंगे, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, उसके अंदर आपने 2 से 3 चम्मच सिर्फ़ आपने ऑयल के इसके अंदर शामिल करने हैं, इससे ज़्यादा ऑयल शामिल नहीं करना। और उसके बाद आपने ये चिकन के जो पीस हैं इसको इसके अंदर रख देना है और जो फ्लेम है ना वो आपने हाई रखनी है। हमारा यहाँ पे मकसद है इसको कलर देना। अच्छा, जो जो बाकी मैरिनेशन पड़ी थी वो इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, उसको डिस्कार्ड नहीं करना। अच्छा, यहाँ पे ये चिकन के पीसेस हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। इसको हम हाई फ्लेम पे अच्छा-सा कलर दे देंगे। तो ये मैंने साइड चेंज की है इसकी, ये देखें। तकरीबन 1 से 2 मिनट के बाद मैंने इसकी साइड चेंज कर दी थी, लेकिन आप मतलब एक साइड से अच्छे से इसका अच्छा-सा कलर आ जाए, तकरीबन 4 से 5 मिनट एक साइड पे और फिर 4 से 5 मिनट दूसरी साइड पे आपने इसको करके अच्छा-सा कलर दे देना है। अच्छा, ये करने से क्या होगा, इसको अच्छा-सा कलर भी आ जाएगा और दूसरा ये होगा कि चिकन जो है ना वो थोड़ा-सा गल भी जाएगा, यानी कि ये फ्राई भी हो जाएगा और इसको कलर भी अच्छा-सा आ जाएगा। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 4 से 5 मिनट एक साइड पे, 4 से 5 मिनट इसको आपने दूसरी साइड पे इस तरह से फ्राई कर लेना है और फिर इसी पैन के अंदर आपने वो जो बाकी मैरिनेशन होगी वो शामिल कर देनी है। तो ये देखें, इसको कलर आ चुका है एक साइड पे, तो दूसरी साइड पे हमने बस इसको अच्छा-सा कलर देना है और ये सारा काम जो है ना आपने हाई फ्लेम पे करना है, लो फ्लेम पे इसको नहीं करना। अच्छा, ये देखिए, अब ये जो हमारी बाकी मैरिनेशन है ये इसको हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और अच्छा, यहाँ पे आप चाहें तो इसको स्मोक भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने स्मोक नहीं दिया था, लेकिन उसके बगैर भी इसका जो टेस्ट है ना
बहुत ही मज़े का आया था। अच्छा, ये मैरिनेशन हमने इसके अंदर शामिल कर दिया, अब इसको तकरीबन हम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही हल्की आँच पे कुक करेंगे। तो तकरीबन 15 मिनट्स के बाद यहाँ पे मैंने इसका लिड उठाया है और बहुत ही मज़ेदार यहाँ पे खुशबुएँ इसकी आ रही थी। अच्छा, यहाँ पे अब हमने क्या करना है, अनियन में इसकी स्लाइसेस जो है ना, अनियन के स्लाइसेस कट कर लिए हैं। तो यहाँ इसके ऊपर हम ये स्प्रिंकल कर देंगे। अच्छा, ये मुझे तो ना बहुत ही मज़े के लगते हैं अनियन जो है ना, सौटे से अनियंस। तो यहाँ पे इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का मैंने अनियन ले लिया था, उसको स्लाइसेस में कटिंग करके मैंने यहाँ पे इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिए हैं और थोड़ी-सी ग्रीन चिलीज़ लेंगे, उनको भी मैंने बारीक कट करके इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है। तो तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए हम दोबारा इसको कवर करके रख देंगे ताकि ये सौटे हो जाएँ। तो 2 से 3 मिनट के बाद जहाँ पे हम मज़ेदार सी हमारी ये डिश जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है और क्या खुशबुएँ थी, का इसका टेस्ट था, बहुत ही मज़ेदार। आप भी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, मैं कहती हूँ मज़ा आ जाता है खाना खाने का और बहुत ही कम वक़्त में बहुत ही मज़ेदार सा खाना आपको खाने को मिल जाएगा। तो चलिए बस हम अभी इसको डिश आउट करते हैं। अच्छा, ये मैं आपको अनियन सिखा रही थी कि बहुत ही मज़े के सौटे से हो गए थे। अच्छा, एक प्यारी-सी अब हम डिश ले लेंगे और इसके अंदर इसको हम सर्व कर देंगे। और साथ ही अनियन्स भी आप इसके अंदर डालें। अच्छा, अगर आप यहाँ पे चाहते हैं ना तो इसको फुली मतलब इसकी ग्रेवी नहीं रख सकते, आप इसको बिल्कुल खुश्क भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी-सी इसके अंदर थोड़ी-सी ग्रेवी-ग्रेवी थी हो ना, तो बहुत ही मज़े की लगती है। अच्छा, मैंने थोड़ी-सी ग्रीन चिलीज़ जो हैं वो और इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दी हैं, बहुत ही मज़े की लगती हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार और मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलूँगी इसी तरह की बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार सी वीडियो के लिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, मेरा मकसद आपको यही होता है कि मैं बहुत ही कम वक़्त में आपको बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार सी वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। तो इसीलिए मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा और मुझे अपना फ़ीडबैक भी दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।